अस्सलाम वालेकुम। आप दोस्तों के लिए लाया हूँ ओरिजिनल स्लेटी मादी। आप दोस्तों को आइज़ की क्लियर नज़र आ रही होगी। तो माशाल्लाह से मेरे किसी दोस्त को अगर वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। तो इंशाल्लाह डेली आपके लिए जो है ना अपडेट लाते रहेंगे। आपको मादी क्लियर नज़र आ रही होगी। बहुत ही नायाब तोहफा है।